शक्त बक्से में बंद, बड़े बड़े लगा उस पे जंग और गंध। कभी कभी को बंद घिसट के लड़ जैसे तू कोई टूटी पतंग। सहले तू दर्द क्योंकि कभी ना होगी खत्म ये जंग। घर वालों से आती शर्म कहने में जो मुझे है बनना। देता ना सबूत तो कैसे बोलूँगा यही था शुरू से मुझे करना। रास्ते कब आएंगे सामने, जितना पीछा करोगे उतने बढ़ेंगे फासले। सपनों के लिए सांस ले, सपनों के लिए जान दे, कैसे है करना बस यही ना जानते। पकड़ो मेरा हाथ कूदो तुम ऊंचाई से, जाएंगे नीचे नहीं और भी ऊंचाई पे। जहाँ पे जीत की पुकार भी सुनाई दे, इस बात की मेरी पूरी जिंदगी गवाही दे। पकड़ो मेरा हाथ कूदो तुम ऊंचाई से, जाएंगे नीचे नहीं और भी ऊंचाई पे। जहाँ पे जीत की पुकार भी सुनाई दे, इस बात की मेरी पूरी जिंदगी गवाही दे। नीचे मत देखना, पीछे मत मुड़ना, जलाते लोग जिंदा या मुर्दा। सोच कभी तू भी वही था, पर तुझमें थी वीरता, हाँ तू ही सही था। सब में चलती है आग जिसे अक्सर बुझने देते हैं हम। अंत में बचती है राख जो करती हिम्मत और भी कम। करनी है पूरी अपनी खुराक, लगेगा सिर्फ एक ही जन्म। लपटे उठेंगी राख से, बस रखना है आगे कदम। बढ़ेंगे पीछे लोग और मारेंगे ताने, उनकी मत सुनो ये भूखे बेचारे। जाने गंजाने के बस खाते हैं दाने, ये लोग खुद को ना पहचाने तो सोचो कैसे आएंगे हमें बचाने। नाकामयाबी का जब पड़ता है अंधेरा, नहीं समझते सब और लगता है अकेला। तब भूलो ना क्या क्या तुमने झेला, क्योंकि आता है अंधेरा ताकि आ सके सवेरा। पकड़ो मेरा हाथ कूदो तुम ऊंचाई से, जाएंगे नीचे नहीं और भी ऊंचाई पे। जहाँ पे जीत की पुकार भी सुनाई दे, इस बात की मेरी पूरी जिंदगी गवाही दे। पकड़ो मेरा